ओके से हाय कैमरा, हाय करो, हाय। ओके फाइनली हवाओं में जाते देखो भी इंजॉय होने वाला है। ठीक है, जब मैं बोलूँगा तो चलना आगे को। ठीक है। पीछे बैठ जाओ भाई, ऐसे यहाँ से कहीं से पकड़ मत ना। ओ सीधा रखो कैमरा। सीधा ऑन है, ऑन है भाई, वो सीधा रखना उसको कैमरे को। हाँ हाँ। वाह टेक ऑफ से पहले वाला डर है खाली, मतलब उसके बाद वाला नहीं है। हाँ हाँ नाइस। बाप रे बनू उड़ता फिरूं मस्त गगन में आज। हम लोग कितने फीट ऊपर हैं अभी? हम सर सी लेवल से 7-8 हज़ार फीट ऊपर है। 8,000 फीट। जी। ओके। बाप रे यहाँ पे हम लोग उतरना है ना? वो खड़े मेरे दोस्त, ये सोच रहा है डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अगर नहीं लगेगा तो करेंगे और अगर लगेगा तो नहीं करेंगे। बताइएगा पैर अब लेग्स अप। इतना ठीक है। हाय करो सर। हाय फाइनली डिड इट।